हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल एंड आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे। आज मैं एक नई वीडियो के साथ आई हूँ जिसमें कि मैं एक नए प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग करने वाली हूँ। तो गाइस लेट मी डिस्क्लोज द प्रोडक्ट। एंड गाइस ये है बोट के ईयरबड्स एंड द प्रोडक्ट नेम इज बोट एयरडॉप्स 441। सो गाइस लेट मी ओपन इट। Wow, that's the product. Guys, ये हैं बोट के एयरडॉप्स 441 और मैंने इसमें ब्लैक कलर ऑर्डर किया है जो कि मुझे पसंद है बिकॉज यू नो गाइस ब्लैक इज ए क्लासिक कलर, एवरीवन नो। सो इसमें बट बहुत सारे कलर ऑप्शन हैं, सो यू कैन बाय ऑफ योर चॉइस। आई रियली लाइक इट। Okay, let me open it. ये लेफ्ट साइड, ये राइट साइड। ओके, तो नेक्स्ट देखते हैं और क्या क्या है इसके साथ। सो ये है इसका 1 ईयर वारंटी कार्ड, मैन्युफैक्चर वारंटी कार्ड। सो एंड दैट्स द कार्ड जिसमें कि लिखा है कि रीड मी बिफोर यूज। तो ये आपको ये FAQ कार्ड है जिसको आपको यूज करने से पहले ईयरबड आपको इसको यूज करना है, इसको पढ़ना है। ओके, एंड आई थिंक ये इसमें कुछ प्रोडक्ट्स दे रखे हैं बोट में, उनके हेडफोन स्पीकर्स लाइक दिस। एंड ये क्या है देखिए जरा। ये मैनुअल सेटअप गाइड है, आपको किस तरह से इसको चार्ज करना है। हाँ, इसी के बारे में है सब कुछ। तो इसका चार्जर कहाँ है? ओके, ये है इसका चार्जर। चलो उसको देखते हैं। ओके, तो ये है C टाइप केबल। एंड इसको आपको अडेप्टर से कनेक्ट करना है आपके पास जो भी हो, और ये आई थिंक ये यहाँ कनेक्ट होगी। हाँ, अभी मैं इसको सबको पैक कर देती हूँ। और हाँ, ये इसके साथ एक स्टिकर भी है, इस पर लिखा है आई एम ए बोट हेड। अभी सारे डॉक्यूमेंट्स रख देते हैं इसमें। गाइस बात करते हैं यहाँ पे इसके बारे में। ये मैंने ब्लैक कलर ऑर्डर किया है, ये इस तरह से निकलेंगे। ओके, मैं बहुत दिनों से वेट कर रही थी इनका, एक्चुअली मुझे बहुत दिनों से चाहिए थे ये। सो नाउ फाइनली आई हैव दिस। कुछ प्रॉब्लम है इसमें? कलर काफ़ी अच्छा है, मुझे बहुत पसंद आया। अगर आप लोगों को कोई और कलर अच्छा लगता हो तो बताइए, मुझे ये काफ़ी अच्छा लगा क्योंकि ब्लैक क्लासिक कलर लगता है थोड़ा सा, इसलिए। वैसे इसमें काफ़ी कलर ऑप्शन है, आपको ग्रे, रेड, नियॉन, काफ़ी कलर है इसमें, अपने पसंद के हिसाब से ले सकते हैं। गाइस अब मैं आपको इस प्रोडक्ट के बारे में कुछ और बताना चाहती हूँ। तो देखिए जिस तरह से कि हम लोग देख रहे हैं, ये जो ईयरबड्स हैं ये एर्गोनॉमिकली डिजाइंड है, जिससे कि आप जब इनको पहनते हैं, यूज
करते हैं तो ये आपके ईयर में अच्छे से फिट होते हैं। ये ड्रॉप नहीं होते हैं तो आप इनको वर्कआउट के टाइम इजीली पहन सकते हैं। और ये सबसे बड़ी बात है, ये वाटर एंड स्वेट रेजिस्टेंट है, तो आप ये वर्कआउट के लिए बेस्ट ईयरबड्स हैं। एंड ये ब्लूटूथ 5.0 पे सपोर्ट करते हैं। इसमें ब्लूटूथ 5.0 की स्विफ्ट कनेक्टिविटी है और ये काफ़ी फास्ट पेयरिंग है इसमें, जिससे कि अगर आपका ब्लूटूथ ऑन है तो ये विदिन सेकेंड ये पेयर हो जाता है आपके डिवाइस से। और इसमें 1 टच वॉइस कनेक्टिविटी है, वॉइस असिस्टेंट है, और इसमें जो है आप इसको लेफ्ट राइट जो वो दे रखे हैं, इसके ईयरबड्स दे रखे हैं, उनसे आप वॉल्यूम आप डिक्रीज या इंक्रीज कर सकते हैं इजीली। और ये इसके फीचर्स हैं। और अब हम बात करते हैं इसके पैकेज में क्या क्या है लास्ट में। गाइस अब मैं बता देती हूँ आपको कि इस बॉक्स के अंदर क्या क्या मिला है आपको इस साथ में। इसमें 1 पेयर आपको ईयरबड्स मिले हैं और 2 एक्स्ट्रा ईयर मफ्स मिले हुए हैं और एक 1 सीटर केबल है, 1 मैनुअल कार्ड है, 1 वारंटी कार्ड है जो कि 1 ईयर का है, और एक कुछ और डॉक्यूमेंटेशन है लाइक रीडमी कार्ड है, FAQ कार्ड है, और आप इसमें जैसे पेयरिंग कैसे होनी है वो बताया गया है। फास्ट पेयर कार्ड एक दे रखा है, कुछ कैटलॉग्स दे रखे हैं जिसमें कि बोट के प्रोडक्ट्स के बारे में डिटेलिंग दी गई है। तो गाइस ये थी आज की हमारी वीडियो, और आप प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा कि आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी। और अगर सजेशंस हो तो प्लीज़ मुझे आप सजेस्ट कीजिएगा कि मैं अपनी वीडियो को और बेहतर कैसे बना सकती हूँ। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।